एक घने और सुंदर जंगल में शेर सिंह नाम का एक शक्तिशाली शेर रहता था। वह जंगल का राजा था। वह खुद को सबसे महान और सबसे शक्तिशाली समझने लगा था। पूरे जंगल में मुझसे ताकतवर कोई नहीं है। मैं ही सबसे महान हूँ। शेर राजा पहले ऐसे नहीं थे। हाँ, अब तो उन्हें सिर्फ अपनी ताकत पर घमंड रह गया है। शेर की घमंडी बातें सुन सुनकर जंगल के सभी जानवर परेशान रहने लगे। कोई भी उसकी बात का विरोध करने की हिम्मत नहीं करता था। अगर हमने कुछ कहा तो शेर राजा नाराज हो जाएंगे। अब तो जंगल में पहले जैसी खुशी भी नहीं रही। अगर ऐसा ही चलता रहा तो सभी जानवर दुखी हो जाएंगे। एक दिन शेर ने जंगल के सभी जानवरों को अपने सामने बुलाया। सुनो सब लोग, आज से जो भी मुझे देखेगा वह झुककर सलाम करेगा। जो ऐसा नहीं करेगा उसे सजा मिलेगी। जी महाराज। ये तो बहुत कठोर नियम है। ये सही नहीं है। अब समय आ गया है कि शेर के घमंड को खत्म किया जाए। उस रात लोमड़ी चंपा एक योजना बनाने लगी। वह जानती थी कि घमंड का इलाज केवल बुद्धि से ही हो सकता है। शेर को उसकी गलती का एहसास कराना होगा। अगली सुबह लोमड़ी शेर के पास पहुंची। महाराज, मुझे एक बहुत बड़ी खबर मिली है। क्या खबर है? जंगल की दूसरी ओर एक बहुत बड़ा शेर आया है। वो खुद को जंगल का असली राजा बता रहा है। क्या कहा? दूसरा राजा? जी महाराज, वो आपकी ताकत का मजाक भी उड़ा रहा था। उसे तुरंत मेरे सामने लाओ। लोमड़ी शेर को जंगल के बीचों बीच एक पुराने और गहरे कुएं के पास ले गई। महाराज, वो शेर इसी कुएं में छिपा हुआ है। अच्छा, अब मैं उसे दिखाता हूँ कि असली राजा कौन है। शेर ने कुएं में झांका। पानी बिल्कुल साफ था। उसमें उसे अपनी ही परछाई दिखाई दी। तो तुम हो वो नकली राजा? शेर ने जोर से दहाड़ लगाई। कुएं में उसकी आवाज गूंजकर वापस आई। मेरी नकल कर रहे हो? अब तुम्हारी खैर नहीं। लगता है मेरी योजना सफल होने वाली है। गुस्से में अंधा होकर शेर बिना सोचे समझे कुएं में कूद पड़ा। मैं अभी तुम्हें सबक सिखाता हूँ। शेर सीधे पानी में जा गिरा। बचाओ बचाओ! वह तैरने लगा और बाहर निकलने की कोशिश करने लगा। मुझे बाहर निकलना होगा। कुएं से बाहर निकलते ही शेर बहुत थका हुआ और शर्मिंदा लग रहा था। महाराज, वहाँ कोई दूसरा शेर नहीं था। क्या? फिर वो कौन था? वो आपकी अपनी परछाई थी। ओह, मैंने बिना सोचे समझे बहुत बड़ी गलती कर दी। घमंड अक्सर इंसान और जानवर दोनों को अंधा बना देता है। शेर को अपनी गलती का एहसास हो गया। उसे समझ में आ गया कि उसके घमंड ने ही उसे धोखा दिया था। मैंने अपने घमंड में आकर बहुत गलत किया। गलती मान लेना ही सच्ची बहादुरी है महाराज। तुम सही कह रही हो चंपा। अगले दिन शेर ने सभी जानवरों को बुलाया। मेरे दोस्तों, मुझे माफ कर दो। मैंने अपने घमंड में तुम्हें बहुत परेशान किया। कोई बात नहीं महाराज। हमें खुशी है कि आपको अपनी गलती समझ आ गई। अब हमारा जंगल फिर से खुशहाल होगा। सच्चा राजा वही होता है जो सबका सम्मान करे। आज से मैं एक दयालु और न्यायप्रिय राजा बनूंगा। उस दिन के बाद शेर ने कभी घमंड नहीं किया। वो सभी जानवरों की मदद करने लगा। जंगल में फिर से शांति, खुशी और मित्रता लौट आई। अब हमारा जंगल पहले से भी अच्छा हो गया है। अब किसी को डर नहीं लगता। हम सब खुशी खुशी रहेंगे। और मैं आप सबका मित्र हूँ। बुद्धि और विनम्रता ही सबसे बड़ी ताकत है।